खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। हवस परस्ती का अंजाम, खवातीन को हरासा करने वाला मुलजिम अपनी ही जल्दबाजी का शिकार होकर मर्दानगी से महरूम। गुज़िश्ता रोज थाना सदर के इलाके चाइना चौक पर सरूर रोड की एक गली में अफसोसनाक वाक़या पेश आया। दो खवातीन अपने घर का दरवाज़ा खोल रही थी कि इसी दौरान एक मोटरसाइकिल सवार ने पीछे से आकर एक खातून के साथ नाजेबा हरकत की और मौके से फरार हो गया। लम्हों में ये वाक़या सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसने इलाके में शदीद गम गुस्से की लहर दौड़ा दी। मुतासरा खातून ने फौरी तौर पर थाना सदर में दरख्वास्त दायर कर दी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश का आगाज किया। जदीद ज़राए और मालूमात के जरिए पुलिस ने सुराग लगाया कि खवातीन के साथ नाजेबा हरकत करने वाला मुलजिम छोटी जोधेवाली का रिहायशी है। इत्तला मिलने पर पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंची और मुलजिम को गिरफ्तार करने के लिए घेराव किया। इस दौरान मुलजिम ने अपनी जेब से पिस्तौल निकालने की कोशिश की, लेकिन जल्दबाजी और खौफ के बायस ट्रिगर दब गया और गोली अपने ही जिस्म पर चल गई। नतीजा ये निकला कि मुलजिम अपने ही हाथों अपनी मर्दानगी से महरूम हो गया। पुलिस ने इसे जख्मी हालत में गिरफ्तार किया और फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमात की मज़ीद तफ्तीश भी जारी है। ये वाक़या एक बार फिर याद दहानी है कि खवातीन को हरासा करने वाले अफराद का अंजाम हमेशा जिल्लत और बर्बादी की सूरत में ही निकलता है। पुलिस की बरवक्त कार्रवाई ने साबित कर दिया कि माशरे में ऐसे अनासिर के लिए कोई नरम गोशा मौजूद नहीं। मज़ीद अपडेट्स और ताज़ा तरीन खबरें जानने के लिए देखते रहें रेड आई न्यूज़।